हेलो मित्रों, आप लोग एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में तो वैकेंसी इन्फॉर्मेशन में आप सभी मित्रों का दिल की गहराइयों से हार्दिक स्वागत है। मित्रों, कोरोना महामारी के बीच पहली एडमिट कार्ड आई है, जो कि वही बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है मित्रों। तो जो है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट रिव्यू ऑफिसर और कंप्यूटर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड आ चुका है मित्रों। अगर आपने इसका प्री और मेंस एग्जाम क्वालिफाइड किया है तो मित्रों ये टेस्ट देना होगा आप लोगों को, स्किल टेस्ट यानी टाइपिंग टेस्ट। तो जानते हैं कैसे आप डाउनलोड करेंगे एडमिट कार्ड। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं मित्रों। तो ये लिंक है, आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी क्लिक करके इस लिंक को डायरेक्टली ओपन कर पाएंगे, ठीक है। या फिर हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा करके आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे एक हाईलाइट करके आया है डाउनलोड स्टेट सेकेंड एडमिट कार्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे तो एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा मित्रों। ये रिव्यू ऑफिसर के लिए, ठीक है, जो आपने अगर रिव्यू ऑफिसर का एग्जाम दिया है तो ये इसके लिए है। और साथ में मैं दूसरा लिंक भी प्रोवाइड करूंगा जो है कि कंप्यूटर असिस्टेंट के लिए है। तो कंप्यूटर असिस्टेंट के लिए भी जो है कि टाइपिंग टेस्ट है, उसके लिए भी अलग से मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी डायरेक्टली इसे ओपन कर पाएंगे। या फिर हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा करके आप वहां से भी डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है मित्रों। जैसे कि यहाँ पे टाइपिंग एडमिट कार्ड डाउनलोड डेट दे दिया है 14/7/2020 से 29/7/2020 तक। और इसका टाइपिंग टेस्ट डेट है वो 29 जुलाई 2020 तक है, ठीक है मित्रों, मतलब 20 को है। उसकी ये टाइपिंग डेट है कंप्यूटर असिस्टेंट के लिए। और मैं रिव्यू ऑफिसर के लिए यानी आरओ के लिए देख लेता हूँ। तो सेम डेट है, सेम सेम डाउनलोड करने की तिथि भी है। और मित्रों सेम जो है कि इसका टाइप करने का टेस्ट तिथि भी है। चलिए मित्रों, अगर वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसी तरह की मैं यूजफुल वीडियो लेके आता रहा हूँ, बहुत महत्वपूर्ण और बहुत शार्टली जानकारी देता हूँ। अगर मित्रों आपको कोई शिकायत हो रही है, अगर कोई समस्या हो रही है तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर मेल कर सकते हैं। ये ईमेल आईडी दिया है, आप इस ईमेल आईडी पे भी आप मेल करके अपने क्वेश्चन को पूछ पाएंगे, ठीक है मित्रों। ठीक है, ये रही एडमिट कार्ड से जुड़ी जानकारी। अगर इसी तरह से और भी वैकेंसी के बारे में, आंसर की के बारे में और भी लेटेस्ट जानकारी आप लोग चाहते हैं तो हमारे वीडियो में लगातार बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटा भी बजा दें ताकि आने वाले हर एक नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल में मिल जाए और समय से जस्ट मिल पाए, ठीक है मित्रों। इतने लंबे समय से बने रहने के लिए आप सभी मित्रों का दिल की गहराइयों से धन्यवाद।